कार्यशाला का एक उद्देश्य यह भी है कि पढ़ाई को इतना रुचिकर बनाए कि लोग इससे हटना ना चाहें। पहले हम ऐसा करते थे, जो भी पढ़ाते हैं वो ऐसा करते हैं कि हम पढ़ा रहे हैं, आप याद करके दिखाओ। अब इस विचार को थोड़ा बदले और हम पढ़ा रहे हैं, आप भूल के दिखाओ। कार्यक्रम की अगली कड़ी में प्रैक्टिसेबल एफर्ट फॉर द बेटरमेंट ऑफ एजुकेशनल स्टैंडर्ड इन ओवर स्कूल विषय पर अपने विचार व्यक्त करने के लिए आपकी जोरदार करतब ध्वनि के बीच आमंत्रित करना चाहूंगा पूर्व ब्लॉक शिक्षा अधिकारी, सेवानिवृत्त प्रधानाचार्य एवं आज के मुख्य वक्ता श्रीमान संपत लाल जी टेलर साहब। सम्मानीय मंच मां शारदे को नमन। आदर श्री महाप्रज्ञ इंस्टीट्यूट ऑफ एक्सीलेंस के प्रबंधक आदरणीय रोशनलाल जी, मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी आसिफ आदरणीय लोकेश जी, महाप्रज्ञ कॉलेज के प्राचार्य शंकरसन जी, निर्दोष जी, विद्वान वक्तागण, उपस्थित छात्राध्यापक, बालक एवं बालिकाएं, स्टाफ के विद्वान साथी, ये पूरा ही कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है और एक वर्कशॉप की हैसियत से इस कार्यक्रम को संपादित किया जा रहा है। ये पूरा कार्यक्रम जो इंटीग्रेटेड स्कीम के BA BEd और BSc BEd छात्राध्यापक हैं उनके लिए आयोजित किया जा रहा है। मेरा ये मानना है कि लंबे अरसे तक विभिन्न पदों पर शिक्षा विभाग में अपनी सेवाएं मैंने प्रतिनिधित्व की है। मुख्य रूप से शिक्षण के परिप्रेक्ष्य में जहाँ तक सवाल है, उनकी दो स्थितियाँ बनती है। जितने भी इंटीग्रेटेड स्कीम्स के स्टूडेंट्स हैं, उनका मुख्य उद्देश्य ये रहता है कि BA BEd या BSc BEd के बाद में हमारा सिलेक्शन गवर्नमेंट जॉब में हो। यदि नहीं होता है तो उस स्थिति के अंदर निजी विद्यालयों में या अन्य कोई भी विकल्प के माध्यम से अपना रास्ता पसंद करते हैं। अब चूंकि कक्षा शिक्षण का जहाँ तक सवाल है, उसके अंदर मोटे रूप से एक तो आदर्श की हम बात करें, विभाग ने जो गाइडलाइंस और नोट्स दे रखे हैं उसके अकॉर्डिंग भी हम शिक्षण कार्य को संपादित करें। मेरे पूर्व वक्ताओं ने इस पर काफ़ी विस्तृत चर्चा भी की है। मेरा ये मानना है कि जब तक ये चूंकि पूरा ही कार्यक्रम और कार्यशाला पीपल्स टीचर्स के लिए आयोजित की जा रही है, आप अपने नंबर 1 सब्जेक्ट के ऊपर पूरा आपका कमांड है, आप उसके अंदर निष्णात हैं, कि आपने प्रतिदिन जो टॉपिक्स आपको पढ़ाए जाने हैं उसके परिप्रेक्ष्य में आपने तैयारी की है अथवा नहीं की है, तैयारी गंभीरता से की है या एक औपचारिकता से की है, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। कक्षा कक्ष में प्रवेश करते समय उसका एक वातावरण ऐसा हो कि बच्चे की प्रतीक्षा करें कि हमारे फला सब्जेक्ट्स के फला सर आएंगे और हम उनको इंतजार रहेगी कि वो आकर के बड़ी गंभीरता से, चिंतन से, मनन से और विभिन्न जो आपके डिवाइसेस हैं उनके माध्यम से आपको शिक्षण कार्य संपादित करेंगे। ये उनके अंदर लगन और ललक आपके उप शिक्षण कार्य के पढ़ाने के शैली के ऊपर निर्भर करता है। अब इसके अंदर दो चीजें बनती है कि सबसे पहले आपका क्लास कंट्रोल नंबर 1 है अथवा नहीं है। अनुशासन के ऊपर आपकी क्या स्थिति है, आचार्य श्री ने कहा है निज पर शासन फिर अनुशासन। यदि आप अपने आप में अपडेट हैं तो निश्चित रूप से आपका शिक्षण कार्य भी प्रभावी रूप से होगा, बच्चे अनुशासनबद्ध रहेंगे और जिस उद्देश्य को लेकर के आपने कक्षा में प्रवेश किया है समस्त कार्य बहुत अच्छी तरह से संपादित होंगे। ये उस चूंकि मेरा पूरा फोकस इंटीग्रेटेड स्कीम्स के जो स्टूडेंट्स हैं उन्हीं के परिप्रेक्ष्य में मैं अपनी बात को कहने का प्रयास कर रहा हूँ। तो चूंकि यदि आप पहले ही लूजपूंज है, ढीले ढाले हैं, आपको पता ही नहीं क्या पढ़ाना है, आप जा रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, आपको अपने उद्देश्य का भान नहीं है, प्रॉपर टॉपिक्स का भान नहीं है, तो बच्चे निश्चित रूप से आपकी बात को प्रभावी तरीके से सुनने का प्रयास नहीं करेंगे। ये बात तय है, इसमें कोई संशय नहीं है।
अनुशासन तब तक गंभीरता से बच्चे नहीं लेंगे कि जब तक आप अनुशासित हैं अथवा नहीं है। आपके व्यक्तित्व के ऊपर निर्भर करता है कि आप आपकी बात को कहने की शैली क्या है, किस शैली से, किस डिवाइस से उस बात को आप गंभीरता से बच्चों के समक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं, उसके ऊपर ये निर्भर कर रहा है। अब इसके अंदर दो स्ट्रीम हम लेते हैं, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स का गवर्नमेंट में सिलेक्शन होता नहीं है, निजी विद्यालय के अंदर भी वो अपनी सेवाएं प्रतिनिधित्व करते हैं। कल्पना करो, मानो, और मेरी तो शुभकामनाएं कि जितने भी आचार्य श्री मार्केट के स्टूडेंट्स हैं उनका चूंकि बहुत गंभीरता से, लगन से, निष्ठा से महाविद्यालय सेवाएं प्रतिनिधित्व कर रहा है, और मौके मौके पर जब भी मुझे उपस्थित होने के लिए कहा जाता है, मेरा पूरा प्रयास रहता है कि मैं भी उपस्थित होता हूँ। तो बहुत अच्छा काम संपादित कर रहे हैं, तो मेरी तरफ से शुभकामना कि सबका सिलेक्शन हो। अब उस परिस्थिति ये बनती है, उसके दो फैक्टर्स हैं। गवर्नमेंट में आपका सिलेक्शन हो गया, अच्छी बात है, वहाँ आकर के आप रूल पड़ जाएंगे। सीपीओ भी बैठे हुए लोग ये बात कर सकते हैं, वे भी समझते हैं कि जॉब सिक्योरिटी के बाद में उनके अंदर एक शिथिलता आ जाती है। 4 बार मैं ब्लॉक शिक्षा अधिकारी रहा हूँ, विभिन्न पदों पर रहा हूँ, तो मैंने करीब से देखा है इसको, तो एक शिथिलता आ जाती है। तो मेरा सबसे ये आग्रह रहेगा कि आप उस शिथिलता को नहीं आने दें। तो अगर शिथिलता आने तो मतलब आपका व्यक्तिगत दोष है, बच्चों का तो आप दोष कर रहे हैं, इसमें कोई संशय नहीं, पर आपका व्यक्तिगत दोष भी है। अब रही दूसरी बात की ये महाविद्यालय अपने निजी महाविद्यालय है और अन्य महाविद्यालयों की तुलना में निसंकोच बहुत अच्छा कार्य संपादित हो रहा है, इसमें कोई संशय नहीं है। क्योंकि मुझे आमंत्रित किया और मैं यहाँ से अपनी बात को अभिव्यक्त कर रहा हूँ, ये बात नहीं है, हकीकत में अच्छा काम कर रहे हैं। अब स्थिति बनती है कि निजी विद्यालय तो आपसे काम करवा लेंगे, नहीं करोगे तो कहेंगे दूसरे दिन आप मत आना, ये बात फैक्ट है, इसमें कोई संशय नहीं है। अब आप रही बात उसके अंदर कि प्राइवेट स्कूल, अब ये स्थितियाँ ये है, चूँकि विभिन्न पदों पर मैं रहा हूँ, तो स्थितियाँ ऐसी बन गई, साहब मार्ट साहब भी बहुत अच्छे हैं, बहन जी भी अच्छे हैं, ऐसी बातें कहाँ कर देती है, काहे के अच्छे कक्षा 5 के बच्चों को किताब पढ़ना नहीं आते, कोई अच्छे नहीं है। 27 में से 17 बच्चे आपके किताब पढ़ना नहीं जाते, काहे के अच्छे थे, तो मार्ट साहब अच्छे हैं, बहन जी कोई अच्छे नहीं है, ये फैक्ट है। ये बात मैं प्रैक्टिकली कर रहा हूँ। अब रही दूसरी बात, तो इसके अंदर अपन आ जाते हैं कि आपकी डिवाइस अलग अलग हो सकती है, लेकिन आपका मुख्य उद्देश्य ये रहता है, जैसे आपको 10th क्लास के लिए, 12th क्लास के लिए, अब उस स्थिति ये बनी कि आपने बहुत अच्छा काम किया, बहुत लगन से की, मेहनत से की, लेकिन आपका जो मुख्य उद्देश्य था कि आपका परीक्षा परिणाम कितने प्रतिशत रहा है। उस दौरान तो 40% के 60% के थे, मुझे लगभग 8 साल हुए हैं राजकीय सेवा से सेवानिवृत्त हुए, नॉर्म्स में निश्चित रूप से बदलाव आया। तो अब उस स्थिति के अंदर उसको चार्जशीट इश्यू हो जाएगी। राजकीय कार्मिक को, चाहे वो वरिष्ठ अध्यापक है, चाहे व्याख्याता है, अपने पद का उसको चार्जशीट इश्यू हो जाएगी। वो अपने आप में कहेगा सब मैंने तो बहुत अच्छा काम किया है, मैंने पूरी लगन से की, निष्ठा से की, फला काम किया, ये क्या, उस बात को कोई देखने वाला नहीं है। तो ये बात भी तय है कि निर्धारित मानदंडों के अनुरूप अपना काम संपादित करो, अच्छी बात है, लेकिन उससे हट करके भी आपको ऐसे काम भी संपादित करने कि आपका परीक्षा परिणाम अच्छा रहे। और परीक्षा परिणाम तभी अच्छा रहेगा कि बच्चे बोर्ड की परीक्षा के अंदर अपनी पूर्ण लगन से, निष्ठा से तैयारी करके आए थे, वो लिखेंगे और पास होंगे, तभी जाकर के ये अच्छा रहेगा। जहाँ तक शिक्षण, प्रभावी शिक्षण का सवाल है, चाहे मैं लैंग्वेज की बात करूँ, क्योंकि बहुत लंबे अरसे से, पिछले 45 सालों से मैंने शिक्षण कार्य किया था, फिर चेंज हो गया था, पदों पर चले गए। तो लैंग्वेज के अंदर यदि मैंने ऐसा किया है, मैं अपनी बात को शेयर कर रहा हूँ यहाँ पे, चाहे आप अंग्रेजी के हैं, हिंदी के हैं, तो संस्कृत के टीचर रहे हैं या आप बनेंगे आप में से, तो एक नकल करने की जो अगर आपकी आदत डेवलप होती है, मैं कहूँ आज भी वो प्रासंगिक है। भले ये डिवाइसेज चेंज होगी, उसके अंदर बहुत अपन कहते हैं कि नई चीज आ गई है, फला आ गई, ये आ गई है, लेकिन मेरा अपना मानना है कि ये आज भी प्रासंगिक है। आप प्रतिदिन एक नकल करें और ये संभव नहीं है कि वो स्टूडेंट आपके पास आकर के उसको चेक करवाए, आप उसके टेबल पे पहुंच जाएं, वो बच्चे खड़े हो जाए और निश्चित रूप से आप उसको देख करके उसमें 10 से 11 मिनट नहीं लगता। मैंने ऐसा किया है और उसके अच्छे परिणाम मिले हैं और आज भी इसकी प्रासंगिकता है, ऐसा मेरा मानना है। रही बात दूसरी कि सब्जेक्ट के अंदर समस्त बच्चे बराबर नहीं होते, निश्चित रूप से नहीं होते हैं। शिक्षक का अभिप्राय ये है कि एक कमजोर बच्चे को क्षमा करते हुए शिक्षक तक पहुंचाना। शिक्षा मतलब शिक्षक, क्षय का मतलब क्षमा, क्या का मतलब कमजोर। अब क्या होता है कि प्रत्येक कक्षा के अंदर बराबर परफॉर्मेंस के बालक बालिकाएं नहीं मिलते हैं, ये बात तय है। एक चैलेंज के रूप में उस टीचर की, ये अभी आप ही को भी संबोधित कर रहा हूँ, टीचर की ये जिम्मेदारी रहती है कि उनके लिए अलग से कक्षा आयोजित करें, 10 मिनट उनके लिए अलग से देवे,
या वो कहे कि मैं आधे घंटे के लिए मैं जल्दी आ जाऊँगा, वो आकर के आप लोगों के लिए मैं फला काम करूँगा, तो उसमें निश्चित रूप से सुधार होगा। एक बात ये है, निजी विद्यालय अपने आप में सभी एक तरह से परीक्षण के काम भी करते हैं। राजकीय परिप्रेक्ष्य में एसडीएस भी होते हैं, सीबीओ अभी पद बना है, लोकेश बैठे हुए हैं, सब परीक्षण करते हैं। लेकिन मेरा अपना मानना ये है, हकीकत है, हम सब जानते हैं कि एक शिक्षक का बहुत अच्छा मूल्यांकन करता उसका स्टूडेंट है। आप कहीं से उठा करके देख लो, फैक्ट है ये। आज हम बैठे हुए हैं, जो एडल्ट है, किसी जॉब में हम चले गए हैं, आज के 28 साल 15 साल 20 साल पहले हमारे जहन में एक होगा कि हमारे फला टीचर थे, बड़ी लगन से निष्ठा से वो मेहनत करते थे, हमको पढ़ाते थे, नकल भी करते थे, क्योंकि उस जमाने में शारीरिक दंड का प्रावधान भी हुआ करता था। अपने पेरेंट्स उनकी कोई शय लेते थे कि यार बच्चे को आपने तो झेपट मार दी, फला कर दिया वगैरह वगैरह, यहीं पे तो वो बच्चे आज भी मानते हैं कि उन्होंने बड़ी लगन से निष्ठा से की है, उनकी बदौलत हम इस स्थान पर आज पहुँच पाए हैं, ये तय है। आपके हेडमास्टर कहते हैं, आपके प्रिंसिपल कहते हैं, पर्टिकुलर गवर्नमेंट स्कूल्स की बात कर रहा हूँ, चाहे वो कोई भी कहते हैं, लेकिन अच्छा मूल्यांकन करता वो स्टूडेंट है जिनको वो टीचर पढ़ा रहा है। बाकी के तो अपन कहते हैं साहब बहुत बढ़िया है, साहब फला ही बढ़िया है, फला भी अच्छे हैं, ये हैं, लेकिन बच्चे अच्छे मूल्यांकन करता है। आपके को, आपकी पूरी पर्सनालिटी को, आपके जो भी कार्य संपादित किया उसको बड़ी पहली नज़र से वो देखते हैं। हो सकता है कि उस दौरान उनकी निरीक्षण की क्षमता, परीक्षण की क्षमता कम हो, लेकिन बाद में वो देखेंगे कि आप फला सर थे, बहुत बढ़िया काम करवाए थे, उन्होंने तो बहुत बढ़िया प्रैक्टिकल करवाया था, साइंस में आर्मी में आ गए, उन्होंने बहुत अच्छी इंग्लिश पढ़ाई थी और बहुत नकल करवाते थे, डिक्टेशन लिखवाते थे और मीनिंग्स भी पूछते थे, क्योंकि उस ज़माने की बातें थी, तो ये बात बढ़िया थी। तो ये मेरा अपना मानना है कि हकीकत भी है, कटौसर भी है कि बच्चा उसका मूल्यांकन करता, बच्चा ये मूल्यांकन करेंगे कि यार फला टीचर पढ़ा रहे हैं, हमको बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, हमें समझ में भी आ रहा है, उनका एटीट्यूड अच्छे है। आप वेल अप टू डेट होकर के जाएँ आप क्लासरूम के अंदर, क्योंकि जो आपके एक बटन ऊपर लगा हुआ है, एक लगा हुआ है, आप आकर के बच्चों को भी ये सिखाएं कि आप अप टू डेट रहें पूरे, आपके नाखून कटेंगे। ये बातें अप्रासंगिक भले ही आज के परिप्रेक्ष्य में हो सकती है, लेकिन मेरा अपना मानना है कि ये अभी भी प्रासंगिक है। तो एक जागरूकता बच्चों के अंदर ये डेवलप होगी, और जागरूकता जब डेवलप होगी तो उनका एक उद्देश्य रहेगा टीचर का कि जाकर के उसके अच्छे परिणाम मिलते हैं। और इस जॉब में आने के बाद में भी आप में अगर पूरी लगन है, निष्ठा है, मेहनत करने की क्षमता है, तो आप अन्य जॉब में भी जाने के लिए बिल्कुल स्वतंत्र हो सकते हैं। आप में एक सेल्फ मोटिवेशन भी डेवलप होगा और अच्छा काम आप संपादित कर पाओगे। और न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर भी ये धारणा बनी थी, 2020 से भी चालू की है, उनका भी उद्देश्य है कि भी ये कि बालक का सर्वांगीण विकास हो, अच्छा वो काम संपादित करे। अब तक जो स्थितियाँ बन रही थी उसके अंदर क्या था कि जैसे BA पार्ट फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, अगर ड्रॉप कर दिया पूरी BA BSc में भी कोई इक्विवेलेंट टू 12th है, ये अलग उनकी इसमें लंबे रूप से नहीं जाना चाहता। मेरा अभिप्राय केवल यही है कि जितने भी टीचर हैं वो भविष्य के अंदर बनने वाले शिक्षक हैं, और कक्षा शिक्षण के अंदर पूर्ण लगन से, निष्ठा से और जिम्मेदारी से आप काम संपादित करें। मोटे रूप से आप सब अप टू डेट होकर के, अपडेट होकर के अपने सब्जेक्ट के प्रति निष्णात कराएं, बच्चों में अनुशासन की भावना पैदा करें। एक क्लासरूम अपने आप में लगे कि बहुत अच्छा शिक्षण कार्य संपादित हो रहा है। और मोटे तौर पर ये कि गवर्नमेंट जॉब में सिलेक्शन के बाद में आप शिथिल नहीं हो, एक निश्चित रूप से जॉब गारंटी के बाद में लगता है यार ठीक है, बढ़िया, अच्छे लग रहे हैं, बहुत देख रहा है, चाहे 50 बच्चे हैं, 2 टीचर है, 3 टीचर है, तो ये स्थितियाँ बनती है क्योंकि राजकीय है, न आपके हाथ में है, न शिक्षा विभाग के अधिकारियों के हाथ में। तो ये मेरा अभिप्राय था, क्योंकि मुझे मैं लंबा समय नहीं होगा और भी बढ़ता होंगे, तो पूरे ही मैनेजमेंट की तरफ से यहाँ पे बताना चाह रही थी। रोशन जी सबका मैं हार्दिक धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ कि मुझे यहाँ आमंत्रित करके आपके समाज से रूबरू होने का अवसर प्रदान किया। और यदि कोई मुझसे इस संबंध में अपनी कोई क्वेरी के रूप में क्वेश्चन पूछना भी चाहता है तो सादर आमंत्रित है। हेलो, किसी को कोई सवाल सबसे पूछना है आप में से?